Okay, now what's going to happen to you, ladies and gentlemen, over here? You can put all the cameras off. You guys can also laugh. What's going to happen right now is very simple. I'm going to look at you. I'm going to say many, many things. You won't believe any of them, but you'll probably laugh at most of them. So tonight, I am like your Rahul Gandhi. Tonight, what you're going to do, you're going to sit in a seat, do absolutely nothing, and then leave. So tonight, you are my Arvind Kejriwal, all right? Okay, before we start, tonight's piece was about time. Who do you think has a better connection to time, men or women? Yell it out. Who do you think has a better connection to time? Who do you think understands time better, men or women? Yell it out. Arre, come on, yeah, very thanda crowd, interactive show. Come on, wake up now. Men or women? Okay, so women, I think, understand time much better than men will ever understand time. I know this because I got married 1 year ago. All right, how many people are married in the audience? Clap your hands. Married people, clap your hands. Wonderful. How many people are not married but you are in love with somebody? Clap your hands. If you're not married but in love with somebody, clap your hands. Good for you, madam. Good for you. How many people are married and in love with somebody? Clap your hands right now. All the guys whose wives actually work at Titan. Shit! I believe that women are the superior sex. Women are more intelligent than men. Do you believe that? Yes? I believe they communicate with an intelligence that is higher to ours. I believe they communicate in languages that we cannot understand, with an emotional depth that we cannot understand, with an intellectual quotient we cannot understand, at timings that we cannot understand. So I think that's Titan हमेशा customers के लिए जो लेकर आया है, it's a very different product all the time. हमारे पिछले 29 years में जो products launch किए हैं, every time it has been keeping to the consumer in mind and how we can offer something different to the consumer. तो smart watches भी जो हैं आप पिछले एक साल में काफी buzz हुआ है smart watch category में. हमने research consumer research किया और देखा कि कंज्यूमर्स जो है खाली कुछ फीचर्स यूज कर रहे हैं. व्हाट वी हैव इनकॉर्पोरेटेड इन दिस वॉच आर वेरी फ्यू फीचर्स व्हिच आर यूजफुल. तो इसमें काफी फीचर्स हैं जो बाकी वॉचेस में नहीं है, बट कंज्यूमर के लिए एक बहुत ही डिफरेंट है ये घड़ी. मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज इट इज नॉट जस्ट अ स्मार्ट वॉच, इट इज अ गुड लुकिंग वॉच, इट इज अ स्टनिंग वॉच, इट इज नॉट लाइक अ डिवाइस ऑन योर रिस्ट. बाकी घड़ियां जो है जब वो यूज में नहीं रहती हैं जब, तो इट इज लाइक अ ब्लैक डिस्क और अ ब्लैक डिस्टिंग ऑन योर फेस. बट when it is not in use, it looks like a good watch. It's a smart watch, not a digital smart watch. But sir, बहुत सारे unique features हैं. कौन सा unique features आपको सबसे pleasing लगा है? I think मुझे जैसे कहा कि जो एक basic features होते हैं ना, वो सबसे काम में आते हैं. जो of course 50 features आप डाल दें तो शुरू में तो लगता है कि अच्छा ये भी है, ये भी, ये भी है. लेकिन जब मैं स्टॉक मार्केट में इंटरेस्टेड हूँ तो मुझे स्टॉक मार्केट का अगर नोटिफिकेशन आए तो मेरे को कोई फायदा नहीं है. एक्चुअली अगर मुझे मैसेज और मिस्ड कॉल्स या इनकमिंग कॉल्स के बारे में इन्फॉर्मेशन मेरी घड़ी पे मिल जाए, मुझे और कुछ नहीं चाहिए. एंड दीज आर द टू बेसिक फंक्शन दैट आई वुड यूज. आई थिंक बहुत सालों से टाइटन का एक स्टैंडर्ड है डिजाइन का, एक स्लिकनेस है, एक पॉलिश है. जहाँ माय फादर यूज्ड टू वेयर अ टाइटन वॉच एज वेल. और जब आप एक घड़ी में टेक्नोलॉजी डालते हैं तो लॉट ऑफ कंपनीज टेंड टू कॉम्प्रोमाइज ऑन दैट डिजाइन. लेकिन ये सिर्फ एक ही ब्रांड है जो सालों से दैट डिजाइन है स्टेट कॉन्स्टेंट. वो जो क्लास है, जो पॉलिश है, जो स्लिकनेस है टाइटन का, टू मिक्स दैट विद टेक्नोलॉजी एक आर्ट है विच दे एबल टू डू. द आर्ट ऑफ द वॉच इज कॉन्स्टेंट. आपको पहले बोला कि मैं नॉर्मल घड़ी पहनता नहीं, कोई फायदा नहीं है घड़ी पहनने मेरे लिए, खाली एक्सेप्ट लुकिंग गुड. बट इसमें सब फीचर्स है. एक तो अगर फोन कहीं रखा है याद नहीं रहे, बट दिस शोज यू मिस्ड कॉल्स एंड एवरीथिंग एल्स. एंड तो वो एंड एज वी सेड दैट टाइटन हैज बीन ऑलवेज द बेस्ट. इट हैज ऑलवेज एसोसिएटेड विद द बेस्ट बिकॉज टाइटन का जो म्यूजिक है वो भी मोजार्ट का म्यूजिक है. ऐसा ऐसा नहीं लगे. कभी सर आपने अपने कैरियर में बहुत सक्सेस पाया है, तो यू नो टाइम डिनोट्स पंचुअलिटी, तो पंचुअलिटी फैक्टर कितना हेल्प किया है आपको सक्सेस करने में? मेरे लिए तो बहुत इंपॉर्टेंट है. आई थिंक टाइम मैनेजमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली जब आप फिल्म बना रहे हैं. आजकल जो है यू नो गेटिंग डेट्स ऑफ द स्टार्स, एंटायर क्रू, एवरीबडी कमिंग टुगेदर फॉर अ सर्टेन शूट, उसमें बहुत मायने रखता है कि आप सब टाइम पे आएँ और हम टाइम पे काम करें. तो फॉर मी आई ऑलवेज गो बाय माय वॉच. यू हैव वर्क्ड विद सो मेगा स्टार्स, इतने बड़े बड़े स्टार्स के साथ काम किया है, पंक्चुअलिटी में आपको, आपकी नज़र में सबसे पंक्चुअल कौन है? स्टार्स इफ यू वांट टू कम. सबसे पंक्चुअल मैं कहूँगा है अरशद वारसी और जॉन एब्राहम. Regarding punctuality, I mean, you know, time denotes punctuality. So what is punctuality in continuing success as such?
आई थिंक एज एन एक्टर अगर आप लेट है तो आपके डायरेक्टर थोड़े गुस्सा हो जाते हैं, सो दैट्स इम्पोर्टेंट. एज ए स्टैंड अप कॉमेडियन टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है. अगर आप कम टाइम के लिए जोक्स बोलते हो ऑडियंस गुस्सा हो जाता है, अगर आप कुछ ज्यादा खींच लेते हो तो फिर भी ऑडियंस गुस्सा हो जाता है. सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू हैव अ वॉच ऑन स्टेज एंड टू स्टिक टू टाइम. एंड व्हिच यू स्टार्टेड टू एडमायर फॉर पंचुअलिटी फैक्टर. सॉरी, व्हिच स्टार्टेड टू एडमायर फॉर पंचुअलिटी की बात आ रही थी इसके अंदर. हां, व्हिच स्टार डू आई एडमायर फॉर, मैं मतलब दूसरे स्टार्स का मॉनिटर नहीं हूं. बट यू हैव वर्क विद सो मेनी पीपल ना. अच्छा ठीक है, तो आई थिंक आमिर खान प्रोडक्शंस इन जनरल सब कुछ क्लॉकवर्क की तरह फंक्शन करते हैं. आपने भी बहुत लोगों के साथ काम किया है. ऐसे पंक्चुअलिटी में सबसे खराब होंगे. मैं कुछ चीज टाइम पे नहीं करता हूँ, बट होपफुली एक्चुअली प्रीतम पंक्चुअल है क्योंकि प्रीतम को पता ही नहीं होता किस टाइम बुलाया है, तो पंक्चुअलिटी की बात नहीं. आज उन्होंने बोला वो घड़ी पहनते नहीं है. चलिए नेक्स्ट फिल्म में पता चलेगा. आप किसको एडमायर करते हैं सर? मैं जो कहानी सुनाऊ उसमें अमिताभ बच्चन को सबसे ज्यादा एडमायर करता हूँ इन टर्म्स ऑफ पंक्चुअलिटी. आई हैव हर्ड दैट he's even before time he's there to do his makeup, and I've heard everybody like has says amazing stories of Bachchan saab in regards to punctuality. Thanks. Thank you.